ये गाड़ी है बोलेरो पावर प्लस BS6। इस गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, जब हम स्विच ऑन करते हैं तो DF एरर आ रहा है। मैं आपको स्विच ऑन करके बताता हूँ। ये मैंने इसका स्विच ऑन किया, ये आया है DF एरर नो स्टार्ट 750 किलोमीटर, और DF लाइट भी ऑन हो रहा है इसके साथ में, ये देख सकते हैं आप। तो हम इसे लैपटॉप कनेक्ट करते हैं, देखते हैं कोड क्या आ रहा है। ये हम लैपटॉप कनेक्ट करें, रिफ़्रेश करता हूँ, एक बार फिर से रिफ़्रेश करता हूँ। अब इसे कनेक्ट करता हूँ, यस पे क्लिक करूँगा। लैपटॉप कनेक्ट करते टाइम आपका स्विच ऑन होना चाहिए। लोडिंग प्लीज वेट, ये थोड़ा समय लेता है कनेक्ट होने में। आपको यहाँ क्लिक करना है, अब आपको ये एरो पे क्लिक करना है, बोलेरो पावर प्लस ढूंढना है। ये रही बोलेरो पावर प्लस, इस पर क्लिक करने के बाद में फिर से बोलेरो पावर प्लस पे क्लिक करना है। ये रहा इसके कोड। अब इसके कोड हम चेक करते हैं, इसमें आ रहा है SCR से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट लेवल टू एक्टिव। ये इसमें DF से रिलेटेड कोड आ रहे हैं। हमें इसका DF सप्लाई लाइन और DF की वायरिंग और इसका DF पम्प या डोजिंग मॉड्यूल, ये सब चीज़ें चेक करनी होंगी। तो ज़्यादातर क्या होता है, इसका DF सप्लाई लाइन ख़राब होता है। तो मैंने इससे पहले ये चेक किया, तो इसका कवर निकाल के, तो इसका DF सप्लाई लाइन फटा हुआ था। ये देखिए, मैंने इसका पहले ही रिमूव कर दिया था कवर, और ये रही इसकी DF सप्लाई लाइन। यहाँ से देख सकते हैं आप, इसका पाइप फटा हुआ है। ये पूरा नीचे तक के DF टैंक तक कर जाता है। तो हमें इसको रिमूव करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। अब हमने चेंज कर दिए हैं और अब हम आए हैं ट्रायल पे। DF सप्लाई लाइन चेंज करने के बाद में हमें लगभग 10 किलोमीटर की ट्रायल लेनी होती है। उसके अंदर अंदर ये एरर रिमूव हो जाता है। मतलब हम 10 किलोमीटर के ऊपर आ चुके हैं, पर ये लाइट रिमूव नहीं हुआ। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया हो ताकि आप बोर ना हो। अब DF एरर अभी भी नहीं गया है। हम यहाँ से यू टर्न लेते हैं, क्योंकि हमने लगभग 15 किलोमीटर तक की ड्राइव कर ली है, लेकिन वो एरर गया नहीं है। हम देखते हैं, हम वापस जा रहे हैं, हो सकता है ये वापस जाने में ये एरर हट जाए। 15 किलोमीटर आ गए हैं, 15 किलोमीटर वापस जाना है, हो सकता है ये इसमें एरर हट जाएगा। अगर ये एरर नहीं हटता है तो हमें रूटीन टेस्ट करना पड़ेगा। इससे पहले हमने ऐसे बहुत सारे केस किए हैं विदाउट रूटीन टेस्ट के। एक आधा जो रिमूव नहीं होता है तो उसमें हमें रूटीन टेस्ट करना होता है। देखते हैं अब ये एरर हटता है या नहीं हटता, वरना हमें रूटीन टेस्ट करना पड़ेगा। ये देख सकते हैं आप, DF एरर जा चुका है, ट्रिप टाइम शुरू हो गया है। ये देखिए, मैं आपको जूम करके बता रहा हूँ, ये हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। कभी कभी क्या होता है, हम 10 किलोमीटर की या छोटी ट्रायल लेते हैं तो उसमें एरर नहीं जाता। कभी कभी लंबी ट्रायल लेनी होती है तो ये एरर चला जाता है। अगर ये एरर नहीं